الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون، ووجد من دونهم امرأتين تذودان، قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. آج کی تراویح میں 20واں جز پڑھا گیا، جو سورۃ النمل کے آخری حصے اور سورۃ القصص مکمل اور سورۃ العنکبوت کے ابتدائی نصف حصے پر مشتمل ہے۔ آیت جو پڑھی گئی وہ سورہ قصص کی ہے۔ سورہ قصص، اس سورت کا اکثر حصہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حالات زندگی پر مشتمل ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے مختلف گوشے، جن کا تذکرہ قرآن میں کہیں اور نہیں ہوا، ان گوشوں کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ القصص میں فرمایا ہے۔ تو جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے ایک مرحلے سے بحث کرتی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام مصر سے نکل کر مدین پہنچتے ہیں اکیلے۔ مدین نیا شہر، نئی جگہ۔ نئے شہر میں موسیٰ علیہ السلام ایک اجنبی، کوئی انہیں جاننے والا نہیں، کوئی انہیں پہچاننے والا نہیں۔ تو وہاں جانے کے بعد جو کچھ ہوا اس کو اللہ نے بیان کیا ہے۔ کہا ولما توجہ تلقاء مدین قال عسى ربي ان يهديني سواء السبيل۔ جب موسیٰ علیہ السلام مدین کی جانب متوجہ ہوئے، مصر سے نکل کر دعا کی، کہا کہ یقین ہے کہ میرا رب مجھے سیدھی راہ لے کر چلے گا، مدین پہنچ جاؤں گا میں۔ ولما ورد ماء مدین، اب مدین پہنچے یا تو صبح کا وقت تھا یا تو شام کا وقت تھا، اس لیے کہ لوگ اپنے جانوروں کو پانی پلا رہے تھے، اور جانوروں کو یا تو صبح میں پانی پلایا جاتا ہے یا تو رات میں پلایا جاتا ہے شام میں پنگھٹ لا کر۔ تو کہتے ہیں، فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ جب مدین پہنچے وہ، وہاں دیکھا لوگوں کی ایک جماعت اپنے اپنے جانوروں کو سیراب کر رہی ہے، پانی پلا رہی ہے۔ ووجد من دونهم امراتين تذودان، وہاں دیکھا کہ دو لڑکیاں ہیں، دو عورتیں ہیں، وہ بھی اپنی بکریوں کو پانی پلانے کے لیے آئی ہوئی ہیں، مگر چونکہ لڑکیاں ہیں اور بڑی باحیا تھیں، وہ مردوں سے مزاحمت نہیں کر سکتی تھیں، تو وہ پہلے آنے کے باوجود اپنی باری کے انتظار میں کھڑی ہوئی ہیں، جبکہ بعد میں آنے والے جو مرد ہیں وہ سب اپنے اپنے جانوروں کو پانی پلا کے لے جا رہے ہیں، اور یہ پہلے آ کر بھی اپنی باری کے انتظار میں کھڑی ہوئی ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے ان کی مجبوری سمجھی، ان کی مجبوری دیکھی،
कहा कि ये दो लड़कियां, दो औरतें शर्मीली हैं, बाहया हैं, मर्दों से मुजाहमत नहीं कर सक रही, तो जल्दी आकर भी उनकी बारी नहीं आ रही है। आगे बढ़े, आगे बढ़ के कहा قال ما خطبكما, पूछा कि क्या माजरा है, क्यों सैराब नहीं कर रही हो अपनी बकरियों को। قالت لا نسقي حتى يصدر الرعاء, उन दोनों ने कहा ये आज की बात नहीं, रोजीना का मामूल है, हम जल्दी आ जाएं लेकिन तब भी हमारी बारी सबसे आखिरी ही में आती है। सारे चरवाहे अपने अपने जानवरों को जब पानी पिला के ले जाते हैं तब हम अपनी बकरियों को पानी पिलाती हैं, ये सिर्फ आज की बात नहीं, रोजीना का मामला है। अच्छा, वो बच्चियां बड़ी समझदार थी, वो दोनों लड़कियां बड़ी समझदार थी, सोची कि इस अजनबी के दिल में क्या ख्याल नहीं आएगा कि हाँ हमारे बाप के सिलसिले में कैसा बाप है जो नौजवान बच्चियों को बकरियां देके भेज दे रहा है। इसलिए फौरन कहीं बाप के सिलसिले में गलत ना सोच ले, फौरन कहा वह अबूना शैखुन कबीर, बकरियों को लेकर हमें इसलिए आना पड़ता है कि हमारे जो बाप हैं बहुत कमजोर हैं, बूढ़े हो गए, वो आ नहीं पाते हैं। अल्लाह अकबर, समझदार बच्चियां, बाप के सिलसिले में कोई गलत ना सोच ले सामने वाला शख्स, बाप पर आंच ना आए, तो फौरन बाप की जानिब से दिफा कर दिया वह अबूना शेखुन कबीर, हमारे बाप बहुत बूढ़े बुजुर्ग हैं। कुरान कहता फसकालहुमा, मूसा अलैहिस्सलाम आगे बढ़े, उनकी बकरियां ली दोनों औरतों लड़कियों की, सैराब किया, पानी पिलाया और कहा कि ले जाओ। उनकी मदद करने के बाद जब वो बच्चियां लड़कियां चली गईं, ثم تولى الى الظل فقال رب اني لما انزلت الي من خير فقير, वहां एक दरख्त था, दरख्त के साये के नीचे आ बैठे और अल्लाह से इस वक्त दुआ की رب اني لما انزلت الي من خير فقير, परवरदिगारा जो भी खैर और भलाई तू मेरी जानिब नाजिल करे मैं उसका मोहताज हूं। क्योंकि अजनबी मुकाम पे, अजनबी इलाके में, अजनबी गांव में एक अजनबी है मूसा अलैहिस्सलाम, मदद की जरूरत है। एक बात जो गौर करने की है, जो ये दुआ कर रहे हैं मूसा अलैहिस्सलाम कब कर रहे हैं, मदियन पहुंचते ही फौरन कर सकते थे ये दुआ मूसा अलैहिस्सलाम, रब्बी इन्नी लिमा अंजलता इलैया मिन खैरिन फकीर, मदियन पहुंचते ही ये दुआ हो सकती थी, मगर मदियन पहुंचते ही नहीं करे। पहले मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या किया, दो मजबूर इंसानों की मदद की, दो मजबूर औरतों की मदद की और उसके बाद दुआ की, क्योंकि वो नबी हैं, जानते हैं के अल्लाह की मदद उस वक्त आती है इस जमीन पर जब हम उसके बंदों की मदद करते हैं। इसके पहले दो मजबूर इंसानों की, दो मजबूर लड़कियों की मदद की और उसके बाद दुआ की कि रब्बी इन्नी लिमा अंजलता इलैया मिन खैरिन फकीर, ऐ अल्लाह जो भी खैर और भलाई तू मेरी जानिब उतारे मैं उसका मोहताज हूं। क्योंकि एक वक्त का खाना खाना तो भी कोई घर वाले खिलाए तो ही, सोएंगे कहां, कोई घर में पनाह दे तो ही। अब मदद आई कहां से आई, जिस घर की मदद उन्होंने की उसी घर से मदद आई। कुरान कहता है फजाअतहु इहदाहुमा तमशी अला इस्तिहया, बच्चियां घर गईं, आज वक्त से पहले पहुंच गईं। वक्त से पहले जब पहुंच गई तो बाप ने माजरा पूछा, क्या बात है आज खिलाफ मामूल जल्दी आ गई। बच्चियों ने सारा किस्सा सुनाया कि आज एक अजनबी मुसाफिर था, उसने हमारी मदद कर दी, हमारी मजबूरी देखकर इसलिए जल्दी आ गई हम। तो बाप ने कहा
कि अजनबी मुसाफिर और उसने हमारी मदद की। कहा कि बेटी जाओ उस मुसाफिर को बुला लाओ, जब उसने हमारी मदद की है तो उसकी मदद करना भी हमारा फर्ज है, हमारी जिम्मेदारी है। मुफस्सरीन कहते हैं कि ये जो बुजुर्ग थे ये हजरत शुएब अलैहिस्सलाम थे कहते हैं, लेकिन ये बात ऑथेंटिक नहीं है। शुएब अलैहिस्सलाम नहीं थे वो। बहरहाल वो मदियन के एक नेक आदमी थे, मदियन के एक नेक और सौले आदमी थे। तो कहा कि जाओ बुला लाओ। फजाअत इहदाहुमा तमशी अला इस्तिहया, तो दो बच्चियों में से एक शर्माती हुई चली आई और आके कहा, قالت ان ابي يدعوك ليجزيك اجر ما سقيت لنا, कि अब्बा जान आपको बुला रहे हैं, आपने हमारे जानवरों को सैराब करके हम पर जो एहसान किया है उस एहसान का बदला अब्बा जान देना चाहते हैं, आपको बुला रहे हैं। मूसा अलैहि सलाम गए, फलम्मा जाअहु वक़स्स अलैहिल क़सस قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين, वो शेख मदियन के पास पहुंचे और सारा माजरा मिस्र में क्या क्या हुआ, किस माहौल में, किस हालत में मिस्र से निकले थे, वो सारा किस्सा बयान किया मूसा अलैहि सलाम ने। तो शेख मदियन ने इत्मीनान दिलाया, لا تخف, अब डरो मत, نجوت من القوم الظالمين, जालिम कौम से तुमने नजात पा ली। इस तरह मूसा अलैहिस्सलाम को ठिकाना मिला। और बाद में क्या हुआ, अल्लाहु अकबर, यही घर जहां आरजी ठिकाना मिला मूसा अलैहिस्सलाम को, यही घर मूसा अलैहिस्सलाम का ससुराल बन गया। जब शेख मदियन ने अपनी दो बच्चियों में से एक का निकाह मूसा अलैहिस्सलाम से करा दिया और महर ये तय पाया कि 8 साल मूसा अलैहिस्सलाम उस घर की खिदमत करेंगे या फिर 10 साल, 10 साल करेंगे तो एहसान होगा, 8 साल फर्ज और 2 एक्स्ट्रा करेंगे तो उनकी जानिब से एहसान होगा। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाहु अकबर 10 साल की मुद्दत पूरी की, ये उनका महर था बाकायदा अपने ससुराल, क्योंकि लड़के नहीं थे उनको, घर के कामों काज जो भी थे, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने वो जिम्मेदारी ली और वही आपका महर था। 10 साल ससुराल में रहे, उनकी खिदमत की और 10 साल बाद अपनी अहलिया को लेकर रवाना हुए। तो ये देखिए बहुत बड़ा सबक है इससे कि आप चाहते हैं कि अल्लाह आपकी मदद करे तो इस जमीन पर जो मजबूर बंदे हैं, अल्लाह के मजबूर इंसान हैं, उन मजबूरों की मदद आप कीजिए, अल्लाह की मदद आपके शामिल हाल होगी। दुआ है रब्बुल इज्जत से अल्लाह ताला मुझ कहने वाले को, आप सभी सुनने वालों को, ये जो अजीम सबक हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की जिंदगी से मिलता है इसको अपनी अमली जिंदगी में नाफिज करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।